नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्नेहा के किचन में। और आज हम बनाने जा रहे हैं बूंदी का लड्डू। उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। और आइए देखते हैं। बूंदी का लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमने बेसन को लिया है, आप अपने हिसाब से ले सकते हो। और ये है फूड कलर, ये इलायची और ये किशमिश, और चाशनी बनाने के लिए चीनी हमने लिया है, और ये तेल। तो चलिए हम शुरू करते हैं बनाना। तो पहले हम गैस को जलाते हैं और इसमें पानी डालते हैं। और हम इसमें चीनी डाल देते हैं जब तक हमारी चाशनी बनके तैयार होगी, तब तक हम इसका पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो चलिए अब हम इसका पेस्ट बनाते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे इसमें। अब हमारा बेसन लगभग घुल के इसका पेस्ट तैयार हो चुका है। और इसमें हम थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे ऐसे, और बढ़िया से मिक्स करेंगे। और हम थोड़ा सा चाशनी में भी डालेंगे फूड कलर। तो लगभग हमारी चाशनी बनके तैयार है। अब हम गैस को जलाते हैं। बूंदी तब तक हम बना लेते हैं। इसमें तेल डालेंगे। तो हमारा तेल गर्म हो चुका है और चलिए अब हम बनाते हैं बूंदी को। आप देख सकते हो कितनी बढ़िया बूंदी बन रही है। और अभी हो गई है, अब इसे निकाल लेते हैं। तो ऐसे हम अपनी सारी बूंदी बना लेते हैं। आप देख सकते हो कितना बढ़िया कलर आ रहा है इसमें। ऐसे हम सभी को बना लेंगे। तो हमने सभी बेसन को छान के ऐसे बूंदी तैयार कर ली है। आप देख सकते हो ये कहीं आपस में चिपकी नहीं है और बूंदी अच्छी से बनी है। आप देख सकते हो। अब इसे हम चाशनी में डालते हैं। चाशनी हमारी तैयार हो गई है। इसके लिए हमें ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं करनी है। और ऐसे हम सभी बूंदी को इसमें डाल दिया। और अब हम इसे ऐसे चाशनी में मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर इसको हम गलने देंगे ऐसे। आप देख सकते हो हमारी बूंदी ने पूरी तरह से चाशनी को सोख लिया है। अब हम इसे थाली में निकालते हैं ठंडा होने के लिए। ऐसे इसे फैला देंगे। थोड़ी देर बाद ठंडा हो जाएगा, फिर इसे हम
लड्डू बनाएंगे। तो अब हमारा बूंदी ठंडा हो चुका है, अब हम इसको लड्डू बनाते हैं। आप देख सकते हो कितना बढ़िया बन रहा है। और ये बहुत आसानी से बन जाता है। अब ऐसे हम सभी लड्डुओं को बना लेंगे। तो हमारा लड्डू बनके तैयार है, आप देख सकते हो। और अब हम इसे सजाने के लिए एक एक इलायची के दाने लगा देते हैं और ऐसे और इस पे एक एक किशमिश लगा देते हैं ताकि ये खाने में अच्छा लगे और देखने में भी ऐसे। तो आपने देखा कि हमने कितने आसानी से घर पे ही लड्डू बना लिए, आप भी बना सकते हो। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं दूसरी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।